ये दादी और बंदर मिलकर ढेर सारे बेसन के लड्डू बना रही होती हैं। कुछ देर बाद ढेर सारे बेसन के लड्डू बनकर तैयार हो जाते हैं। फिर दादी और बंदर बेसन के लड्डुओं को जोड़ जोड़कर एक बहुत बेसन के लड्डुओं से एक हेलीकॉप्टर को भी बना देते हैं। फिर दादी और बंदर दोनों लड्डुओं से बने हेलीकॉप्टर में भी बैठकर लड्डू खाते हुए मजे से हवा में घूम रहे होते हैं। तभी ढेर सारी काली चींटियां लड्डुओं के मीठे होने की वजह से हेलीकॉप्टर पर हमला कर देती हैं और लड्डुओं को खाने लगती हैं। तभी देखते ही देखते हेलीकॉप्टर हवा में टूटकर बिखर जाता है। फिर दादी और बंदर दोनों तेजी से जमीन पर गिरने लगते हैं। फिर कुछ देर बाद दादी और बंदर धड़ाम से जमीन पर गिर जाते हैं, लेकिन दादी का बंदर ऊपर से गिरने की वजह से तड़प तड़प कर मर जाता है। फिर दादी अपने बंदर के लिए जोर जोर